आज हम 3 गाड़ियों का पापड़ बनाने वाले हैं और लास्ट वाली का तो बहुत बुरा पापड़ बनेगा। अभी हम दूसरी गाड़ी का भी पापड़ बनाएंगे, फिर उसके बाद तीसरी गाड़ी का भी पापड़ बनाएंगे। अभी हम तीसरी गाड़ी का बहुत बुरा पापड़ बनाएंगे, लेकिन मुझे डर लग रहा है कि मैं पापड़ बना पाऊंगा या नहीं। तो चलो देखते हैं। मुझे तो लगता है दोस्तों की यही तीसरी गाड़ी है, लेकिन इसे देखने से पहले अगर तुम भी महादेव को मानते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने 5 सच्चे मित्र को भी शेयर कर देना। तो देखो दोस्तों, तीसरी गाड़ी का बहुत बुरा पापड़ बन गया।